एक दरख्त पर दो तोते बैठे थे। बड़ा तोता जोर से बोला, मैं मोदी को सपोर्ट करता हूं। छोटा तोता फौरन बोला, और मैं इमरान खान को सपोर्ट करता हूं। दोनों में बहस चल रही थी कि अचानक एक बंदर आ गया। बंदर हंसकर बोला, अरे छोड़ो लड़ाई, चलो वीडियो देखने वालों से पूछते हैं कि किसका सपोर्ट ज्यादा है। तोते मान गए। बंदर कैमरे की तरफ देखकर बोला, अब बताएं किसकी सपोर्ट ज्यादा है।